बच्चों हम आपको इंग्लिश में साउंड ऑफ ओ पढ़ाने जा रहे हैं। लुक एट ब्लैक बोर्ड। ब्लैक बोर्ड पे देखिए क्या लिखा गया है ये। हाँ ये है इंग्लिश ENGLISH इंग्लिश। SOUND साउंड OFO साउंड ऑफ ओ। यहाँ पे कुछ क्या लिखा गया है बताइए। यहाँ पे क्या लिखा गया है, वर्ड्स लिखा गया है। अब इसको हम कैसे पढ़ेंगे हम आपको बता रहे हैं और आप भी मेरे साथ रिवीजन करिए, ठीक है। बोलिए DOG डॉग, LOG लॉग, FOG फॉग, HOP हॉग, TOP टॉप, MOP मॉक, POP पॉप। एक बार फिर पढ़िए DOG डॉग, LOG लॉग, FOG फॉग, HOP हॉप, TOP टॉप, MOP मॉक, POP पॉप।